तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं जाने वाला हूँ अपनी बाइक की सेकंड सर्विस करवाने। और इसमें कुछ मिनिमम इशू हैं, जैसे नॉइज़ आ रहा है पिछले ब्रेक से। और हाँ, थोड़ा सा हेड लीक भी हुआ है, तो वो भी आज चेंज कराऊंगा मैं। फ़िलहाल मैंने वॉइस ओवर इसलिए किया है क्योंकि काफ़ी विंड नॉइज़ आ रहा था, तो मैं सोचा ऊपर से ही वॉइस ओवर कर दूँ, वो अच्छा रहेगा। इसके बाद हाँ, कुछ इशू और तो है नहीं, बाकी नॉर्मल बाइक बढ़िया चलती है। और बाकी स्पीड पे तो बहुत बढ़िया भगती है। और विंड नॉइज़ ये सब तो हेलमेट में आता रहता है। और नॉर्मली मैं हाईवे पे रिकॉर्ड करता हूँ तो वहाँ भी विंड नॉइज़ बहुत आता है, क्योंकि फ़ोन का माइक होता है तो उसमें नॉइज़ तो आना ही आना है। यही सब बताया है। उसके बाद दिखाऊंगा मैं आप सबको कि सर्विस में कितना खर्चा हुआ। और एजेंसी वाले तो बहुत अच्छे हैं ही हैं, जानने वाले हैं मेरे, तो सब बहुत अच्छा कर। तो यहाँ देखिए, मेरी बाइक 3204 किलोमीटर चली हुई है। और आगे दिखाता हूँ कि सर्विस में क्या होता है। तो गाइज़ ये देखिए, मैंने अपनी बाइक का टायर निकलवा दिया है। टायर अगर निकलवाने के बाद तो सच में यार बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है, पीछे से बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल। हाँ, और ब्रेक नॉइज़ तो है ही है इसमें, क्योंकि मैंने देखा है यूट्यूब पे ज़्यादातर लोग दिखा रहे हैं, क्योंकि इसमें ब्रेक नॉइज़ है ही है। और बाकी तो कोई दिक्कत नहीं। हाँ, थोड़ा सा हेड लीक हुआ है। और फिर बस, और माइलेज भी थोड़ा सा ड्रॉप हुआ है, पता नहीं क्यों। मैं जब चला रहा था तो माइलेज काफ़ी मुझे कम मिला है। अप्रोक्स 40-45 का माइलेज मिला हुआ है मुझे। तो ऑयल भी ड्रेन हो चुका है और हमारे विपिन भाई ऑयल फ़िल्टर को निकाल रहे हैं। इसके बाद ऑयल भी डाला जाएगा इसमें और ऑयल फ़िल्टर भी चेंज होगा। और इश्यूज़ देखेंगे, ब्रेक का इशू भी मैंने सॉल्व करवाया है, क्योंकि अब नॉइज़ तो आ नहीं रही है। और देखिए, ये ऑयल फ़िल्टर निकालने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि इसमें शायद उन्होंने बॉन्ड लगा दिया था, तो इससे ये चिपक गया था, जाम हो गया था ज़्यादा। ये देखिए, अब ये निकल गया आराम से। इसके बाद फिर ऑयल फ़िल्टर इसमें डाला जाएगा। तो ये देखिए, मेरी बाइक पूरी खुल चुकी है। अपनी बाइक को खुला हुआ देख के बड़ा बुरा लगता है सच में, लेकिन क्या करें, ये तो सर्विसिंग का पार्ट है। ऑयल भी काफ़ी सही क्वांटिटी में निकला है, कोई कम नहीं हुआ है, परफेक्ट है एकदम। और हाँ, मैं आपको बता दूँ, मेरी हेड गैस्केट भी बाइक की चेंज हुई है, क्योंकि हल्की सी लीक हो गई थी, तो मैंने सोचा इसको बदलवा ही दूँ। ये ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हेड कंटिन्यू लीक करता रहा तो फिर ऑयल भी कम हो सकता है, और ऑयल कम हुआ तो इंजन में प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसीलिए मैंने सोचा इसकी हेड गैस्केट भी बदलवा ही देता हूँ। कोई ज़्यादा महंगी तो थी नहीं, शायद 85 या 90 रुपीज़ की थी। तो मैं सोचा इसको बदलवा दूँ। और इसको निकालने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है। ये देखिए, विपिन भाई दोनों तरफ से खोल रहे हैं, लेकिन ये खुल नहीं रहा। इसके बाद इसकी टंकी भी खोली जाएगी, फिर निकालेंगे। और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है इसको निकालने में। इसके बाद देखिए, ये विपिन भाई खोल रहे हैं, उधर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है, क्योंकि ये अंदर तक होता है ना बहुत। यहाँ पे थोड़ा हंसी मजाक के साथ सर्विसिंग कर रहे थे हमारे ये विपिन भाई। और भी वर्कर्स हैं, वो भी जानते हैं हमें। तो हंसी मजाक के साथ सब लोग मौज मस्ती के साथ सर्विसिंग कर रहे थे। विपिन भाई हमारी सर्विस बहुत अच्छी करते हैं और सब कुछ देख दाख के करते हैं ध्यान से। अभी पूरा काउल खोला जाएगा, विपिन भाई हमारे ये सब खोल रहे हैं। यहाँ पे दोनों साइड के पैनल्स को ओपन किया जाएगा, इसके बाद ही वो खुलेगा हेड, तब जाके वो गैस्केट होगी चेंज, वरना नहीं हो पाएगी। बहुत मुश्किल होता है चेंज करने में। और ये देखिए, पूरी बाइक खुल गई है, दोनों साइड के पैनल्स भी खोल दिए गए हैं। और अब जाके ये निकलेगा, ये इसका हेड फिर होगा चेंज। पर कुछ भी कहूँ, अपनी बाइक को ये खुला हुआ देखकर इतना बुरा लगता है, सच में ऐसा लगता है दिल पे कोई छुरियाँ चला रहा हो। पर क्या करूँ, सर्विस का ये पार्ट है तो वो तो करना ही पड़ेगा। हाँ, फाइनली गैस्केट चेंज हो गई है, कंप्लीट हो गया। मैं सॉरी दिखा नहीं पाया, क्योंकि मैं बाहर गया था, तब तक विपिन भाई ने गैस्केट को बदल दिया था। पूरा अब कंप्लीट कर दे इन्होंने, परफेक्ट एकदम बाइक सही चलेगी मेरी। ये देखिए, सीट भी लगा दी गई है। और यहाँ पे अब चेन एडजस्ट की जाएगी, क्योंकि चेन में हल्का नॉइज़ आ रहा था। जब बाइक में नॉर्मली चला रहा था तो खट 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 की आवाज़ काफ़ी ज़्यादा आ रही थी। यहाँ पे अब चेन एडजस्ट की है, तो देखते हैं आगे नॉइज़ आता है नहीं आता है। और यहाँ पे आगे वर्कर देख रहे थे हमारी बाइक को, क्योंकि हमने एकदम बहुत ज़्यादा अच्छी मॉडिफिकेशन। और अब बाइक में ऑयल फिल्टर डाला जाएगा। ये कंपनी का जेन्युइन ओरिजिनल ऑयल फिल्टर होता है। इनके पास ओरिंग थी नहीं, तो इन्होंने ये बॉन्ड लगा दिया ताकि ऑयल लीकेज ना हो बाइक में। अब बाइक में न्यू फ्रेश इंजन ऑयल डाला जाएगा। ये कंपनी का ओरिजिनल जेन्युइन इंजन ऑयल होता है, बट ये उतना अच्छा नहीं होता, क्योंकि ये ज़्यादा अगर इसको यूज़ करो, ज़्यादा इसको हार्ड रश राइडिंग करो,
तो ये काफ़ी पतला हो जाता है और इंजन से नॉइज़ आने लगती है। इसीलिए मैं आपसे यही प्रेफ़र करूँगा कि आप मॉड्यूल का 10W40 यूज़ करो, वो हाई स्पीड के लिए और परफॉर्मेंस के लिए बहुत अच्छा रहता है। ये अगर बाइक को नॉर्मल यूज़ करते हो, नॉर्मली हाईवे पे या ट्रैफिक में चलाते हो, ज़्यादा हार्श राइडिंग नहीं करते हो, उसके लिए ये बहुत अच्छा है। यहाँ पे चेन लूप का पार्ट स्टार्ट हो गया क्योंकि अब चेन लूप की जाएगी। चेन क्लीनिंग पहले ही हो चुकी थी, वो मैं दिखा नहीं पाया आपको, उसके लिए सॉरी। चेन अब ल्यूब हो रही है बहुत परफेक्टली, विपिन भाई चेन को ल्यूब कर रहे हैं। और हाँ, मैं घर बाइक लेके आया था तो बिल्कुल भी उसमें चेन नॉइज़ नहीं थी, कोई भी आवाज़ नहीं थी, परफेक्ट एकदम बढ़िया से चल रही थी। तो ये नेक्स्ट डे का वीडियो है। मैंने बाइक में इंजन काउल भी लगवा क्या लिया, कंपनी से मैंने खुद जाके ख़रीदा और इसमें टाइम बहुत लगा, 4 महीने लग गए कंपनी वालों से बहुत ज़्यादा बोलते। और हाँ, मैंने बाइक राइड की, बाइक एकदम स्मूथ बढ़िया फर्स्ट क्लास चल रही है, एकदम मक्खन जैसी। इंजन से ना कोई नॉइज़ है, ना ब्रेक से कोई नॉइज़ है, एकदम परफेक्टली। और इंजन काउल लगाने के बाद बाइक की खूबसूरती में और ज़्यादा 4 चाँद लग गए। बहुत ज़्यादा खूबसूरत मेरी बाइक है और अपनी बाइक को देखना इतना अच्छा लगता है, बस क्या करूँ, उसको देखता ही रहूँ।